होगी कि यूसुफ़ अलैहिस्सलाम दुनिया के हसीन तरीन इंसान थे, और ये बात शायद किसी को मालूम नहीं होगी कि दुनिया की सबसे हसीन खूबसूरत औरत हज़रत हव्वा है। हव्वा जिन पर बुढ़ापा आया ही नहीं, 1000 साल के करीब ज़िंदगी गुजारी, बुढ़ापा नहीं आया। हज़रत आदम और हव्वा करीब करीब उम्र थी। हज़रत आदम की उम्र तो किताबों में मिल जाती है 1000 बरस, लेकिन हज़रत हव्वा की उम्र कितनी थी ये कहीं पढ़ने को मिला नहीं। इसलिए मैं अंदाज़ा करता हूँ कि करीब करीब होगी, बुढ़ापा नहीं आया, बीमारी नहीं आई।